अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे यूट्यूब फ्रेंड्स एंड फैमिली कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, ईमान और तकवा की बेहतरीन हालतों में होंगे। मेरी आवाज़ से आपको अंदाज़ा लग रहा होगा कि मेरी तबीयत बिल्कुल ख़राब है, मुझसे बोलना नहीं जा रहा। लेकिन मैं एक रेमेडी बना रही थी, मेरे घर में बच्चे सारे बीमार हुए हैं, तो मैंने सोचा इस रेमेडी को आपके साथ भी शेयर किया जाए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, उसके लिए ये बेस्ट रेमेडी है। बाज़ार से आप इतनी महंगी स्टेप्सिल्स लाते हैं, उनका कोई इतना ख़ास फ़ायदा नहीं होता सिवाय इसके कि जितनी देर वो आपके मुंह में रहती है आपका मुंह खुश्क नहीं होता। लेकिन ये जो है ये हमारे देसी टोटके हैं जो बेहतरीन है और जो नेवर फेल है। इसके लिए आपको फुल वीडियो देखनी पड़ेगी। एक मैं आपको होममेड स्टेप्सल्स या आप समझ लें टॉफ़ीज़ बनाना सिखाऊंगी, और एक मैं आपको कहवा बनाना सिखाऊंगी, और 100% श्योर है कि इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। और इसके इंग्रेडिएंट्स बहुत कम है और बहुत जल्दी बनने वाली है ये। चलते हैं रेसिपी की तैयारी की तरफ। सबसे पहले मैंने लिया आधा कप शक्कर या गुड़, जो भी हो। गुड़ है तो उसको आप तोड़ लें, शक्कर है तो उसको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है, पाउडर फॉर्म में कोई पीस है इसके अंदर। एक खाने का चम्मच अदरक का जूस लिया। मैंने क्या किया है, मुझे अदरक जो है ना पर्सनली बहुत पसंद है खानों में भी। जूस जो है ना वो भी इसने सोख कर लिया है, इसके अंदर चलेगा, तो मैंने इसको फेंका नहीं है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं, आप इसको पसंद नहीं करते, आप देखें सिंपली इसका ऐसे जूस निकालेंगे, देखें साइडों पे जूस आ रहा है, और इसको आप फेंक देंगे। लेकिन मेरे मुंह में अदरक आए, मुझे अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इसको डाल दी। आपकी मर्जी, आप स्किप करें या डाल दें। और मैंने चौथाई चाय का चम्मच लिए दालचीनी पाउडर, चौथाई चाय का चम्मच लिए मैंने पिसी काली मिर्च, एक खाने का चम्मच मैंने देसी घी लेना है। उसे बाउल में मैंने इसलिए नहीं डाला कि वो आधा चम्मच तो अंदर ही रह जाएगा, तो उसको हम पैन में डालेंगे। चलिए जी चलते हैं इसकी तैयारी की तरफ। 5 चीज़ों के साथ आप होममेड टॉफीज बनाएंगे इंशाल्लाह। एक खाने का चम्मच मैंने देसी घी लिया, इसलिए मैंने पैन में स्टार्ट यहीं से किया है। एक खाने का चम्मच देसी घी, इसे मैं चूल्हे पे रख दूंगी मेल्ट होने के लिए। अब आप देखें, इसको ज़्यादा जलाना या पकाना नहीं है। जैसे ये मेल्ट होने लगेगा मैं ये शक्कर इसमें डाल दूंगी, और मैंने मुसलसल इसको चलाना है ताकि ये शक्कर जले नहीं, ये इसके साथ मेल्ट हो जाए अच्छे तरीके से। इसको आपने चम्मच चलाते रहना, चम्मच रोकना नहीं है। ये देखें ये मेल्ट होना शुरू हो गई है, ये देखें आपको नज़र आ रही होगी। नॉन स्टिक का बर्तन है तो वेल एंड गुड, अगर आपके पास नॉन स्टिक नहीं है तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि कोई भी चीज़ इंसान को कुछ भी करने से रोक नहीं सकती कि मेरे पास ये रीज़न है। अगर आपके पास नॉन स्टिक का बर्तन नहीं है तो आप कंटिन्यूसली इसको चलाते जाएं। नॉन स्टिक में आप फिर भी थोड़ी बहुत गलती या ख़ता कर सकते हैं, दूसरे बर्तन में करने से ज़रा परहेज़ कीजिएगा, वरना अगर गुड़ जल गया तो फिर आपको खाने में जो है ना मुश्किल होगी। चलिए जब इसके मेल्ट होने का इंतज़ार करूँगी मैं। इधर मैंने एक ट्रे ली और इसमें मैंने बटर पेपर बिछा दिया। अगर आपसे बटर पेपर नहीं है तो आप कोई ऐसा कोई शॉपर बैग ले लें, उसको हल्का सा ऑयल कर लें, यानी ऑयलिंग कर लें जैसे केक के टिन पे करते हैं, ताकि गोलियां चिपके नहीं उसके साथ ना, और बाद में आराम से उनको उतार लें। लेकिन डायरेक्ट आपने नहीं डालना, वरना शापर झुलस भी जाएगा। और जो है ना थोड़ा सा उसको उसकी गर्माइश दूर करने के बाद डालना है, यानी जमने वाली स्टेज से पहले। आंच मैंने बिल्कुल आहिस्ता रखी हुई है, देखें साइडों से थोड़ा कलर आने लग गया और ये मेल्ट होने लगे। बड़े बड़े पीस इसमें रह गए हैं, छोटे पीस सारे मेल्ट हो गए। इस स्टेज पे आके मैं इसमें काली मिर्च, ये दालचीनी का पाउडर और ये अदरक विद जूस डाल दूंगी, और इसको अच्छे से मिक्स करूंगी ताकि ये अच्छे तरीके से हर जगह पे एब्जॉर्ब हो जाए, मिक्स हो जाए। हम बाजार से क्यों लें शहद और लेमन और जिंजर वाली टैबलेट्स, हम घर पे क्यों ना बनाएं जो पॉकेट फ्रेंडली भी हों, जो इफेक्टिव भी हों, जिनके फ़ायदे हम खुद भी जानते हो। ये देखें जब ये मेल्ट होने लग गया, बिल्कुल एक आध पीस इसमें रह गया। मैं इसको मुसलसल चला रही हूँ ताकि ये ब्लैक ना हो, क्योंकि ये शक्कर है तो ये अपना कलर बहुत तेज़ निकाल लेगी, इसलिए इसको कंटिन्यूसली चलाते जाए और आंच को बिल्कुल हल्का कर दें। देखिए मैं इसको मुसलसल चलाती जा रही हूँ। ये देखें जब ये बिल्कुल मेल्ट हो गया, ये देखें अब हम बनाएंगे इसकी टैबलेट्स। बड़ा पीस आ जाए तो आप इस तरह उसको स्पैचुला की मदद से प्रेस कर करके उसको दबा देंगे, चूंकि मीठा है तो हीट में जल्दी नरम हो जाएगा। अब ये मेरी बिल्कुल रेडी होगी, देखें इसमें कोई पीस नहीं है। अब हम इसकी टॉफी बनाने की तरफ चलेंगे। ये देखें जी अब मैं ऐसे लूंगी, एक जगह पे एक पीस ऐसे रख दूंगी। शेप का कोई इशू नहीं है, आपने खुद खानी है। ये देखें वैसे तो अल्लाह का शुक्र है राउंड बनी गई है। ये देखें आप ऐसे इनको रखते जाए, ऐसे इसकी टैबलेट्स बना लें। थोड़ी देर में जैसे ये शक्कर ठंडी होगी इसकी टैबलेट्स बन जाएंगी। मेरी आवाज़ जो है वो बंद होती जा रही है, साथ साथ मेरा वॉइस बॉक्स भी ख़राब हो रहा है खांसी की वजह से। ये देखें इस तरह की
ये देखें, जिस तरह मैंने इसकी टैबलेट्स बना लिया, आपने इसकी शेप पे नहीं जाना, आपने इसके अमल पे जाना जो इसने करना है अंदर जाके। अल्हम्दुलिल्लाह वैसे तो सारी गोली बनी है, एक आध जो है ना चिपक गई थी, उनको अलहदा करने में उनकी शेप खराब होगी। एक मैंने बार बना लिया, नीचे सॉइलिंग करके मैंने ऊपर डाल दिया। जैसे ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो इजीली जब मैं इसके नीचे कोई स्पैचुला या कोई चीज़ मारूंगी तो ये उतर जाएगा। बच्चे इसको चिक्की समझ के खा लेंगे और मैं इसको मेडिसिन समझ के खा लूंगी। जितनी देर मेरी खुश्क होती है मैं आपको एक होममेड कहवा भी सिखाती हूँ जो आपके लिए बेस्ट है जी। तो कहवा बनाने के लिए हमें चाहिए 3 से 4 अदद काली मिर्च साबुत, 1 दालचीनी का टुकड़ा, और इसमें ना अदरक जो है ना 1 इंच का टुकड़ा, उसके मैंने छोटे छोटे पीस कर लिए। आपने 1.5 कप नहीं रख सकती, लेकिन अगर आपको होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं, उसको मज़ीद शेयर करें ताकि हर कोई इससे फ़ायदा हासिल कर सके। अब मैं इसे स्टेन करूँगी। ये देखें जी, ये स्कैवे का नेचुरल कलर है, मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया। और ये टैबलेट्स आपके सामने है, देखें ये आगे पीछे से बिल्कुल क्लीन है। अच्छा, कोई भी चीज़ जो आप ज़रूरत से ज़्यादा लेंगे ना वो आपके लिए नुकसानदेह होगी, चाहे वो अपने आप में बहुत बड़ी फ़ायदामंद चीज़ क्यों ना हो। आप सुबह में एक टैबलेट ले लो, रात को सोते वक्त ले लें, लेकिन आपने इसको चबाना नहीं, मुंह में रखने, जैसे जैसे इसका रस घुलता रहेगा आपके गले पे इसका असर होगा, खांसी में इंशाल्लाह इफेक्टिव होगी। कहवा भी आप सुबह में एक पी लें, शाम में। ये नहीं कि आप कहें जी ये बहुत इफेक्टिव है तो बार बार इसको शुरू कर दें, क्योंकि अदरक भी गर्म होता है और काली मिर्च भी थोड़ी गर्म होती है, तो इन चीज़ों को आपने लिमिट में रह के लेना है। ये अभी मेरा जो है ना सही तरीके से ठंडा नहीं हुआ क्योंकि इसकी लेयर मोटी है। जब ये ठंडा होगा तो इसको मैं उतार लूँगी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी, इससे फ़ायदा उठाएं और दूसरों तक भी पहुँचाएँ ताकि हर कोई इससे फ़ायदा उठा सके। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट व्लॉग के साथ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा जी, कोई ये ना कहे कि आपने चेक नहीं कराई। ये देखें आवाज़ देख रहे हैं, और ये देखें इसका पीस भी टूट के, ये देखें इसकी आवाज़ से आपको अंदाज़ा हो होगा कि ये होममेड स्टेप्सल्स कितनी ज़बरदस्त है। मैंने सोचा सलाम तो ले लिया लेकिन ये भी दिखाती जाऊँ, क्योंकि जब कमेंट पास होते हैं तो फिर हर चीज़ पे होते हैं, तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश होती है कि हर चीज़ आपको दिखाई जाए। आपसे एक दफ़ा फिर जाना चाहूँगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।